आज हम करेंगे बोनफायर पार्टी। मैंने सोचा यार घर बैठे हैं, फ्री बैठे, ना कोई काम ना कोई बाहर जा सकते हैं, मैं घर बैठ के यार थोड़ा शुगर मेला लगा लेते हैं। आओ जी, वेलकम टू माय न्यू व्लॉग। सबसे पहले सबको हैप्पी न्यू ईयर। 2024 शुरू हो गया यार, कोई अच्छे काम शुरू कर दो और हमें भी सपोर्ट करना शुरू कर दो यार। अच्छा यार, तुम लोग भी सोचोगे पागल हो गया है, इतनी रात के ऊपर आगे ठंड में मार रहा है, इंट्रो कर रहा है। यार मैं यहाँ फजूल नहीं आया हुआ, मैं दरअसल जाना कुछ मुझे इंटे वगैरह चाहिए थी, मैंने वो निकाल लिया। हाथ देख सकते यार तुम लोग, देखो फुल ठंडे भी हो गए हैं, हो गया यार मेरे हाथ फुल ठंडे हो गए हैं, हाथ मोबाइल पकड़ना मुश्किल हो रहा है। ठीक है, तो मैंने इंटे निकाल लिया, मैं बताता हूँ क्यों निकाल लिया। तो अभी मैं आपको देखी जाओ बस वीडियो में बताता हूँ। अभी तक तुम लोगों ने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो क्या कर रहे हो यार, इतनी ठंड में खड़ा होगा तुम लोगों के लिए व्लॉग बना रहा हूँ, तुम लोग चैनल सब्सक्राइब ना करो यार, ये गलत बात है, नाइंसाफी है यार, जल्दी से करो सब्सक्राइब यार। ये मैंने इंटे निकाली इतनी ज्यादा, और ये यार किधर गया उसने, मोटे इधर इतने मार, इधर काम भी कर लेगा, मैनू ठंड से मार। इसको उठा, सबको ये सब इंटे उठा के तूने नीचे लेके जानी है, जल्दी से नीचे लेके जा। क्या देख रहे हाथ मेरे गंदे, मैंने तेरे सारे तेरे पे लगा देने, जल्दी कर मेरे हाथ बहुत ठंडे हो गए यार, मेरे कोई चीज नहीं उठाई जा रही, कसम से मोबाइल पकड़ना मुश्किल हो गया। अच्छा यार, मैं तुम लोगों को बताता हूँ कि ये हमें इंटे क्यों चाहिए थे, क्योंकि आज हम करेंगे बोनफायर पार्टी। मैंने सोचा यार घर बैठे हैं, फ्री बैठे, ना कोई काम ना कोई बाहर जा सकते हैं, मैं घर बैठ के यार थोड़ा शुगर मेला लगा लेते हैं। ये देखो थोड़ा सा बना रही, इसके अंदर जरा अपनी जरा बोन फायर इधर बनाएंगे तो मजा आएगा, फुल एंजॉय करेंगे घर वालों के साथ ही, कदम लगाने के साथ। मैंने कहा यार थोड़ा एंजॉय करते हैं, मैंने कहा चलो कोई बात नहीं, सर्दी को थोड़ा सा एंजॉय किया जाए और थोड़ा सा शुगर मेला लगाया जाए। चल जल्दी कर काम है, जल्दी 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 कुछ जल्दी डाल मिट्टी, जल्दी डाल इसके अंदर, थोड़ी सी इसके अंदर मिट्टी डाल देते हैं, इसके ऊपर फिर हम अपना बोनफायर लकड़ियाँ वगैरह जलाएंगे। जल्दी कर काम से, काम नहीं जल्दी होते यार। देखते हैं क्या बनाया, ओए होए पॉपकॉर्न भाई साहब, बोनफायर के साथ पॉपकॉर्न एंजॉय किए जाएंगे यार। मेरे हाथ ना फुल जो है ना फुल ठंडे हो गए हैं, इसको मैं थोड़ा सा हीट देता हूँ, थोड़ा सुकून हो जा रहा हाथों को, मोबाइल पकड़ना मुश्किल हो रहा है मेरे। A few moments later लकड़ियाँ वगैरह भी ले आए हैं, ठीक है, पड़ी हुई थी घर, मैंने कहा चलो यही निकाल लेते हैं और अब लगाते हैं इसमें। अरे इतना फुल अंधेरा हो गया क्योंकि लाइट की हुई है यार, बड़ी देर हो गई, लाइट की हुई है नहीं, तो मैंने तब तक मैंने कहा चलो सेट वेट कर लेते हैं। ये मेरे पास एक मैंने पौधा लगाया था, इसमें मैंने लाइटें वगैरह लगाई हैं यार। ये लाइट आती है, इसकी फाइनल लुक दिखाऊंगा, बहुत मजे का लगेगा, और लाइट आने वाली है बस, तो फिर अपनी पार्टी शुरू करते हैं। 2000 years later यार बस हम आगे चलाने लगे हैं, चेक करना जरा यार। बैक पे म्यूजिक लगाए हुए थे तो जिसकी वजह से कॉपीराइट आ रहा था, अब मैं जरा सॉन्ग चेंज कर रहा हूँ। इधर भी चलाते ना यार, इस तरह भी तो लगाते हैं, इस तरह पेट्रोल ले आओ, पेट्रोल डाल देते हैं, हाँ पेट्रोल डाल देते हैं, तो भाई साहब पेट्रोल डालते हैं, अब से याद चाहिए। ये बंद क्यों हो रहा है? नीचे भी
ओए लाओ जी, आए आए सूप भी आ भाई, मजे आए, मजा आ जाएगा, अब मजा आएगा, सूप है अब मजा आएगा यार। आप बारी है भाई पॉपकॉर्न खाने की, आए है। और भाई क्या हुआ क्या हुआ क्या हुआ बेटा, बहुत ज्यादा हीट हो जाती है, तू ऊपर जाके बैठ जा, तुझे अब कहा है पीछे बैठ। अच्छा ये क्या है, तो सूप भी था पॉपकॉर्न, ये एक चीज खा लो मुझे पकड़ा दो ना, ये एक चीज खाओ पहले। नहीं स्पाइसी है वो। तंदूरी चाय तंदूरी। मैं यहाँ हूँ, जानो देख लो आवे करके तू ही लगा जोड़ी दे मोहब्बत तू चाहना ही छोटी होवे चम जो भी कोई गल नहीं पर गड्डी विच होवे सी चढ़दा सुना दे जड़ विच पैसा बैठा है पैसा बुनियाद प्यारा वाली गल दा एंड हो गया यार, सारा कुछ ठीक है, तो रात भी बहुत हो गई, तो यहाँ मैं ब्लॉग को एंड करता हूँ यार। पास बैठे हुए थे पहले यार, कुछ मैंने कहा छोटा शोर मेरा लगा लेते हैं बोनफायर, मैंने कहा सोचा कि करते हैं, मजा आएगा। फैमिली के साथ ही, दोस्तों के साथ नहीं किया मैंने, फैमिली के साथ किया। तो अभी तक मैंने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया यार, जल्दी से कर दो ना, जल्दी से कर दो। तो मिलते हैं फिर नेक्स्ट व्लॉग में, चल।